अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उबैदुर्रहमान और आप देख रहे हैं माइंड ब्लोइंग चैनल। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त ऐप के बारे में बताऊंगा जिससे आप बहुत सारी रिंग टोन्स को डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी बड़ी आसानी से, तो वो भी बिल्कुल फ्री में। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो सिंपली आपने ये वाली एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है प्ले स्टोर से। मैं इस ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाकर भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो सिंपली आपने इसको ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद आप देख सकते हैं कि ये ऐसे वाला इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ से आप ये देख सकते हैं